एक बार फिर स्वागत है यूरी। घर की याद आ गई थी क्या? खैर, एक न एक दिन सबको अपना घर छोड़ना ही पड़ता है। चिंता मत करो, तुम्हें आदत पड़ जाएगी। ऐसा नहीं है, मुझे घर की याद नहीं आ रही थी, मुझे बस वापस जाना है। यहाँ कुछ गलत है। हाँ, बिल्कुल गलत। मैं यहाँ से इसलिए भागा क्योंकि आप सब लोग बिल्कुल नंगे खड़े हुए थे। तुम्हें क्या लगता है कि हमें ऐसे नंगे घूमते रहना अच्छा लगता है? देखकर तो यही लगता है। इसमें कुछ भी गलत नहीं है। अरे कितने गंदे हो।